हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आज एक कंप्लेन है कि वाशिंग मशीन का तो कस्टमर का कहना है कि ये थोड़ी देर चलता है तो उसके बाद इसमें आवाज़ आती है, घूम घूम चलता है सही। और इसमें प्रॉब्लम क्या है, बेल्ट प्रॉब्लम है, टाइमर प्रॉब्लम है, मोटर प्रॉब्लम है, गियर बॉक्स प्रॉब्लम है। तो इसको हम चला के चेक करते हैं। तो ये हमारा बोर्ड है, लगाते हैं और देखते हैं, ऑन करते हैं। ये सही में प्रॉब्लम है, ऐसे ही है। इसका नोट घुस गया अंदर, तो उसके प्लायर से ये दोस्तों ये चल रहा है। तो ये हमारा चल रहा है। ये देखिए इसका नोब निकल गया है, ये नोब निकल गया है। तो ये वॉशिंग मशीन मेरा चल रहा है, बट थोड़ी देर चलने के बाद इसमें ये आवाज़ आती है। उसके बाद फिर ये रुक जाता है मोटर। ये प्लास्टर वाला कपड़ा धुलने वाला ये रुक जाता है थोड़ी देर के बाद। तो इसको हम बाहर से देख लिए। अब ओपन करते हैं पीछे के साइड में, इसमें क्या प्रॉब्लम है, बेल्ट के प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम है। अभी कंटिन्यू चल रहा है, देखिए ये चल रहा है, हमारा टाइमर भी चल रहा है। तो इसको हम प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे, इसमें क्या प्रॉब्लम है। अब इसको हम ओपन करते हैं बैक साइड में, उसके बाद फिर देखते हैं। ये देखिए चल रहा है बेल्ट, ये देखिए गियर बॉक्स जो है राउंड कर रहा है, दोनों साइड में चल रहा है, लेफ्ट राइट दोनों साइड मूव कर रहा है। अभी चलता है, थोड़ी देर बाद कहते हैं रुक जाता है, तो वही चीज़ चेक कर रहे हैं। तो दोस्तों अब इसको हम बंद करते हैं, उसके बाद पूरा चेक करते हैं, बेल्ट चेक करते हैं, सब कुछ चेक करते हैं, उसके बाद हम आपको फिर बताते हैं। तो हमने बेल्ट को निकाला, तो ये बेल्ट ओके दिख रहा है, सही दिख रहा है, कहीं टूटा फूटा नहीं है, ना बड़ा हुआ है, ये सही है। और ये मोटर भी सही है और जाम नहीं है, और गियर बॉक्स भी ढीला नहीं है, सही चल रहा है, सब ठीक है। तो इसको हम टाइमर का ही इशू मानते हैं, क्योंकि इसे टाइमर का ही दिक्कत आ सकता है, क्योंकि ये टाइमर सप्लाई कंटिन्यू नहीं दे पा रहा है, इस वजह से टाइमर की ही प्रॉब्लम है। तो हम टाइमर को खोलते हैं, टाइमर को देखते हैं टाइमर सही है कि नहीं है। तो उसके बाद हम फिर टाइमर अगर ख़राब होगा तो टाइमर दूसरा लाके इसमें चेंज करेंगे। तो दोस्तों ये हमने खोल लिया है, देखिए दो छः वायर का है, ये 6 वायर का टाइमर है। तो ये हमारा टाइमर है, तो इसमें ही प्रॉब्लम है। तो इसको खोल लिए हैं हम, नट स्क्रू इसका खोल लिए हैं। तो ये हमारा टाइमर निकल गया है, ये देखिए सीरियल नंबर इस पे है, AC 250 वोल्ट 3 एम्पीयर। तो ये मोटर वाला है, ये मोटर है, इसमें ये 6 वायर का है। तो इसको हम चेंज करेंगे, और यहाँ से शॉप पे ही लेके जाएं या तो फिर फ़ोटो खींच लें, इसी मॉडल का सेम टू सेम लेके आएँ। वीडियोकॉन का, ये वीडियोकॉन का वॉशिंग मशीन है। तो इसको क्या करेंगे, हम इसको कट करेंगे, उसके बाद हम दूसरा लेके आएंगे, तो इसमें दूसरा लगाएंगे। उसके बाद हम फिर लगा के इसको चेक करेंगे कि हाँ इसका ही प्रॉब्लम है कि मोटर का प्रॉब्लम है। तो गियर बॉक्स नहीं प्रॉब्लम है, ना ही बेल्ट की प्रॉब्लम है। तो डाउट सबसे ज़्यादा इसी में लग रहा है, इसमें प्रॉब्लम दिख रहा है। तो इसी को हम सॉल्व करते हैं, इसको निकालते हैं। तो ये देखिए हमारा बजर है, ये स्पिन है, स्पिन टाइमर, और ये देखिए ड्रेन सेलेक्टर है। तो इसको हम चेक करते हैं। तो ये डबल पोल का, डबल स्विच का थर्मल तो वॉश टाइमर है। तो इसको हम चेंज करेंगे। तो हम टाइमर ले आए हैं, ये हमारा वीडियोकॉन का टाइमर है। ये देखिए सेम ही 6 वायर का है, इसमें भी 6 वायर लगा है, इसमें भी 6 वायर है। तो ये सेम मॉडल का हमने ले आए हैं। तो हम इसको अब लगाएंगे वायर कट करके, उसके बाद फिर
हम इसको चला के फिर चेक करेंगे, देखेंगे कि हाँ इसी की प्रॉब्लम है कि क्या प्रॉब्लम है। तो दोस्तों इसको हम लगाते हैं, उसके बाद फिर दिखाते हैं। तो वायर टू वायर लगाएंगे दोस्तों। तो ये देखिए हमने 4 तार कट कर लिए हैं। ये 4 तार है और 2 टाइम ये बजर का है 2 वाला। तो इसको ऊपर बजर का लगा देंगे। तो ये इसमें भी बजर का है पॉइंट, तो हम बजर का भी लगा देंगे। तो हम यहाँ पे कनेक्शन करेंगे जैसे हैं। तो आपको थोड़ा कन्फ्यूजन होगा, तो हम वीडियो इसका बनाने वाले हैं यूट्यूब पे। इस पर डालेंगे कि सारे वॉशिंग मशीन के कितने कनेक्शन, जितने कनेक्शन होते हैं सारे कनेक्शन का एक एक वीडियो हम सेपरेट बनाएंगे। तो आपको समझ में आएगा कि वायरिंग कैसे कर लेंगे। तो इसको हम टेम्परेरी आपको बता दे रहे हैं कैसे निकालना है, कैसे लगाना है। तो आप इस तरह से लगा सकते हैं। तो ये हमारा 4 वायर है। तो हम इसका कनेक्शन करते हैं, फिर देखिएगा, हम आपको समझाएंगे वीडियो में कनेक्शन करने के बाद। तो दोस्तों हमने हमने वायरिंग देखिए कंप्लीट कर दिया है। अब बेल्ट हम लगा दे रहे हैं। बेल्ट लगा के हम चेक करते हैं। और ये देखिए हमने यहाँ पे टाइमर लगाए हैं, ये नोब लगाए हम चेक कर रहे हैं। तो अभी हम चेक करेंगे इस पर। तो हम बेल्ट लगा दे पहले। तो बेल्ट हमने लगा दिया। अब इसको हम चलाते हैं, उसके बाद हम फिर चेक करते हैं कि ये प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। तो ये हम लगाते हैं। ये हमारा चल रहा है, अब देख रहेंगे ये चल रहा है हमारा। ऊपर हम आपको ये देखिए इसका हम पॉलिस्टर निकाल दिए हैं, गंदा था ना, तो इसको साफ़ करने के लिए हमने दे दिया है तो कस्टमर को। तो ये साफ़ कर रहे हैं। तो अभी देखिए फिलहाल हमारा चल रहा है। अभी पॉलिस्टर लगा के हम आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों फाइनली हमने इसका पॉलिस्टर लगा दिया और सारा हमने वायरिंग कंप्लीट कर दी। और ये बैक डोर से, और इसका ये ड्रेन टूट गया है रबड़, तो ये नहीं लग रहा है। तो ऐसे चलेगा टेम्परेरी जुगाड़ से। तो ये हम अब ऑन करते हैं और चलाते हैं, आपको दिखाते हैं। ये हमने 35 पे सेट कर दिया और ये देखिए हमारा चल रहा है। और आवाज़ भी नहीं कोई आ रही है। तो इसमें जैसे प्रॉब्लम बोल रहे थे कि लोड डालने पे, अब हम इसमें लोड डाल के, पानी डाल के, कपड़ा डाल के चेक करेंगे। उसके बाद भी हम कंफर्म करेंगे कि हमारी पूरी तरह से सही हुआ कि नहीं सही हुआ। तो इसमें हम कपड़ा डालते हैं, पानी डालते हैं, उसके बाद चेक करते हैं। तो इसमें हमने कपड़ा डाल के ही चेक कर रहे हैं। तो ये चल रहा है। तो हमने पूरा लोड डाल दिया, पानी डाल दिया, कपड़ा डाल दिया। ये वीडियो कौन का इको वॉश स्ट्रॉन्ग 6 kg का है। ये प्रॉब्लम टाइमर का ही था, तो प्रॉब्लम टाइमर से ही गया, प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।